أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق اللہ العظیم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، سورہ کافرون کا یہ درس ہے اور اس کا دوسرا حصہ ہے. پہلے حصے میں ہم نے اس سورت کے نازل ہونے کے جو حالات تھے اور کس پس منظر میں یہ سورت نازل ہوئی تھی اس کے متعلق ہم نے سنا کہ مکے کے مشرکین میں سے چند لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آ کر صلاح کرنے کی کوشش کی کہ آؤ ہم صلاح کر لیں. کس بات کی صلاح؟ کہ تم ہمارے معبودوں کی عبادت کرو، ہم تمہارے اللہ کی عبادت کریں گے. یا یہ کہ ایک سال سب مل کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور دوسرے سال سب مل کر ہمارے لات اور عزہ کی عبادت کریں گے. اس قسم کی صلاح کی پیشکش رکھی گئی جس پر یہ سورت نازل ہوئی کہ نبی جی، آپ ان لوگوں سے یہ اعلان کر دیجئے کہ ایسی صلاح نہیں ہو سکتی جس میں کفر اور شرک کرنا پڑے یا کفری یا شرکی یا اعمال کرنے پڑے، ایسی صلاح نہیں ہو سکتی. اس لیے کہ ایسا تو لوجیکلی بھی ممکن نہیں ہے. توحید، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس پیغام کو لے کر آئے تھے، اس کا سب سے پہلا درس توحید کا ہے کہ ایک اللہ سے ہونے کا یقین کہ سب کچھ ایک اللہ کرتا ہے. اور دوسری طرف شرک اور کفر، مکے کے مشرکین اور مکے کے جو کافر تھے وہ بھی اللہ کو مانتے تھے. قرآن میں بہت ساری جگہ پر ہے کہ آپ ان کو پوچھو کہ جب تم سمندر میں ہوتے ہو، تمہاری کشتی بھور میں پھنس جاتی ہے اور طوفان کھڑا ہو جاتا ہے سمندر میں، اس وقت اس وہاں سے تمہیں نجات کون دیتا ہے؟ فیقولون اللہ، تو کہیں گے کہ اللہ نجات دیتا ہوا. تو ایسے مشرکین اللہ کو مانتے تھے لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ مانیتائیں بنائی ہوئی تھی، یہ عقیدے بنائے ہوئے تھے کہ اللہ جل شانہ نے چونکہ اتنا بڑا نظام ہے پوری دنیا کا، سارے لوگوں کا، اس لیے ڈپارٹمنٹ تقسیم کیے ہوئے، روزی کی ذمہ داری فلاں بت کو دے رکھی ہے اور حفاظت کی ذمہ داری فلاں بت کو دے رکھی ہے، کاروبار کی، اور ایسے مختلف بت بنائے ہوئے تھے. اور وہ یہ کہتے تھے کہ ان بتوں کو ہم راضی نہیں کریں گے تو پھر اللہ کی طرف سے آنے والی چیزیں بریک لگ جائے گی، رک جائے گی، اس لیے ان کو منانا پڑے گا پہلے. تو اللہ کو تو وہ مان رہے تھے لیکن ساتھ میں وہ ان بتوں کو بھی مان رہے تھے. جیسے ہمارے یہاں بھی جو مشرکین ہیں ان لوگوں نے اور جو کافر ہیں ان کے یہاں بھی الگ الگ بت الگ الگ چیزوں کے لیے جیسے خاص ہے کہ بھائی مال و دولت کے لیے لکشمی دیوی چاہیے، پھر تعلیم اور ایجوکیشن کے لیے سرسوتی دیوی چاہیے، حفاظت کے لیے درگا ماں چاہیے. تو ایسے ان لوگوں نے الگ الگ اپنے معبود بنائے ہوئے تھے. اب جو شرک ہے وہ تو توحید کا بالکل اپوز ہے. توحید چاہتا ہے کہ سب کچھ ایک اللہ سے ہو، روزی دینے والا بھی وہی اللہ، حفاظت کرنے والا بھی وہی اللہ، شفا دینے والا وہی اللہ، سارے کام بنانے والا وہی اللہ، توحید یہ چاہتا ہے. اور شرک اس کا اپوز ہے. جیسے پانی اور آگ دونوں جمع نہیں ہو سکتے، اندھیرا اور اجالا دونوں جمع نہیں ہو سکتے. جہاں اندھیرا ہوگا وہ اجالا نہیں ہوگا، اور اجالا آئے گا تو اندھیرا بھاگ جائے گا.
ऐसे तौहीद और शिर्क दो जमा नहीं हो सकते, इसलिए उनकी ये बात तो लॉजिकली भी सही नहीं थी। इसलिए अल्लाह की तरफ से अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह सूरत नाजिल की गई कि इस किस्म का एग्रीमेंट और ऐसी सुलह की पेशकश को रिजेक्ट किया जाए, कबूल न किया जाए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सूरत जब नाजिल हुई तो आपने वहां काबा में जहां लोग जमा रहते थे और उसके पास में वो मुशरिकीन के सरदार लोग जमा रहते थे, वहां जाकर आपने जोर से यह सूरत पढ़ी कि तुम लोगों ने जिस चीज की पेशकश की थी इसका जवाब मेरे रब की तरफ से यह आया है कि कुल ऐ नबी जी आप फरमा दीजिए, या अय्युहल काफिरून कहे काफिरो ऐ हक का इनकार करने वालो, ला अबुदु मा तअबुदून तुम जिन माबूदों की इबादत करते हो मैं इसकी इबादत नहीं करता, वला अंतुम आबिदून मा आबुद और मैं जिस रब की इबादत करता हूँ तुम इसकी इबादत नहीं करते हो, वला अना आबिदुम मा आबदतुम और अब ऐसा होने वाला भी नहीं है कि जिन माबूदों की तुम इबादत करो उसकी मैं इबादत करते हो जाओ, मैं अब उन माबूदों की इबादत करने वाला नहीं हूँ जिसकी तुम इबादत कर रहा हूँ, यानी ये पेशकश मैं कबूल नहीं कर रहा हूँ। वला अंतुम आबिदून मा आबुद और जब पेशकश कबूल नहीं हुई तो तुम भी उस अल्लाह की इबादत नहीं करोगे जिसकी मैं कर रहा हूँ। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तो इसलिए पेशकश का जवाब यह है कि फिर तो तुम्हारा दीन तुम्हारे हवाले, मेरा दीन मेरे हवाले, बदला आखिरत में पता चल जाएगा इसका। तो ये इस सूरत में, इस सूरत के नाजिल होने का पस मंजर था। इस सूरत के फजाइल बहुत आए हदीसों में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है जिसका खुलासा है कि ये सूरत चौथाई कुरान के बराबर है, यानी चौथाई कुरान पढ़ने में जितना सवाब मिल रहा है एक ए सूरत के पढ़ने पर चौथाई कुरान के बराबर सवाब मिल जाएगा, यानी चार मरतबा पढ़ो तो एक कुरान के बराबर सवाब। इसका मतलब अब तिलावत करने की जरूरत नहीं है, रोजाना सुबह में चार मरतबा सूरत पढ़ लो और कह दो भाई मैं तो रोज एक कुरान तिलावत करता हूँ, इसका यह मतलब नहीं है। इसके पढ़ने की फायदे चौथाई कुरान के बराबर मिलेंगे, लेकिन तिलावत जो है वो तो अलग से तिलावत होनी चाहिए, ऐसा हम दुनियावी मामले में नहीं करते ना। जैसे मैं रोजाना एक सालन और चंद रोटी और थोड़े से चावल खाता हूँ, किसी जगह मैं शाही दावत पर पहुंच गया, 10 किस्म के सालन मौजूद थे, 2-4 किस्म के चावल मौजूद थे, मुख्तलिफ किस्म की रोटियां मौजूद थी और फ्रूट और फला फला, यानी 50 किस्म की चीजें मौजूद थी, तो अब मैं हफ्ते तक खाना नहीं खाऊंगा इसलिए कि यहाँ तो सारा खाना मौजूद हो गया, ऐसा कोई नहीं करता। इतना 50 किस्म के खाने खाए होंगे फिर भी शाम को जरूर खाने की जरूरत पड़ जाती है, फिर दूसरे दिन खाने की जरूरत पड़ जाती है। ऐसे ही इस सूरत का फायदा चौथाई कुरान के बराबर है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि हम तिलावत छोड़ दें और सिर्फ ये सूरत पढ़ते रहे और ये कहे भाई एक कुरान हो गया मेरा, ये अलग बात है कि इस सूरत के पढ़ने पर चौथाई कुरान के बराबर सवाब मिलेगा। दूसरी फजीलत इस सूरत की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इसे बहुत कसरत से पढ़ते थे, यहाँ तक के नमाजों में भी बहुत कसरत से पढ़ते थे। अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की रिवायत है, वो फरमाते हैं कि मैंने काफी मर्तबा सुना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फजर की दो पहली जो दो सुन्नत होती है इसमें आप कई मरतबा पहली रकात में ये और दूसरे रकात में कुल हुवल्लाहु अहद वाली सूरत पढ़ते, मगरिब के बाद की दो सुन्नतों में भी मैंने काफी मरतबा सुना। मजान हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा की भी रिवायत है कि फजर की दो सुन्नतों में और मगरिब की दो सुन्नतों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे बहुत पढ़ते थे। इसलिए उलमा ने लिखा है कि मुस्तहब दर्जे की ये चीज है कि आप फजर के बाद की दो सुन्नत, फजर से पहले की दो सुन्नतों में और मगरिब के बाद की दो सुन्नतों में इन दो सूरतों का एहतमाम करें, इसलिए कि इस सूरत में कुफ्र और शिर्क से बरात का ऐलान है कि मैं ऐलान करता हूँ कि मैं अल्लाह के अलावा तमाम माबूदों का इनकार करता हूँ, मैं उनके साथ कभी शिर्क नहीं करूंगा, इस बात का बरात का ऐलान इसमें मौजूद है। और कुल हुवल्लाहु अहद में एक अल्लाह को मानने का यानी तौहीद का इकरार है। फजर के बाद यानी जो दिन शुरू हो रहा है उसमें फजर से जो दिन शुरू हो रहा है उसकी पहली दो सुन्नतों में ये पढ़कर गोया के आज के दिन के ईमान का एक एग्रीमेंट किया जा रहा होता है,
नए सिरे से इकरारनामा किया जा रहा होता है कि आज के दिन फिर से मैं अल्लाह के अलावा तमाम माबूदों के शिर्क से बरात का ऐलान करता हूँ और एक अल्लाह को मानने का ऐलान करता हूँ। इसी तरह से रात जो शुरू होती है मगरिब से, तो मगरिब के बाद फिर दो सुन्नतों के अंदर इन दो सूरतों के जरिए से फिर से इकरार किया जाता है। इस तरीके से इन दो सूरतों के पढ़ने से दिन और रात, हर दिन और हर रात ये ईमान उसका ताज़ा होता चला जाएगा। इसी तरीके से इसके फजाइल और खवास में एक रिवायत जो तफसीर की किताबों में और ख़ास करके इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने इसको ज़िक्र किया है, और वो हदीस की किताब मुस्नद अबी आला में मशकूर है। हज़रत जुबैर इब्ने मुतअम रज़ियल्लाहु अन्हु, इन्होंने एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि क्या तुम चाहते हो कि जब तुम सफ़र में जाओ और सफ़र में लोगों के साथ मौजूद हो तो लोगों से सबसे ज़्यादा खुशहाल रहो सफ़र में, तुम्हारे पास जो खाने का नाश्ता और तोशा ले जाते हैं ना, अभी तो होटल हो गई तब लोग ले नहीं जा रहे हैं, लेकिन पहले तो कोई होटल ही नहीं थी, जो कुछ साथ में खाना लेके जाना पड़ता था, तो जो तोशा वगैरह लेके जाते हो वो तोशा भी तुम्हारा सबसे ज़्यादा रहे और सफ़र में सबसे ज़्यादा खुशहाल तुम रहो, क्या ऐसा चाहते हो? तो हर बंदा चाहेगा ऐसा। तो फरमाते हैं ज़रूर मैं ऐसा चाहता हूँ कि मेरे साथ ऐसा हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये आखिरी पांच सूरतें जो है इसको तुम रोज़ाना पढ़ो, ख़ास तौर से रात में, और सफ़र में जब शुरू करो सफ़र तो इन पांच सूरतों को पढ़ लो, कुल या अय्युहल काफिरून, फिर उसके बाद इज़ा जाअ नसरुल्लाह, फिर उसके बाद तब्बत यदा, फिर कुल हुवल्लाह, फिर कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। ये पांच सूरतें जो है सफ़र जब शुरू करो उस वक़्त ख़ास तौर से पढ़ लो, और इस तरह से पढ़ो। तब्बत यदा नहीं है, हाँ तब्बत यदा नहीं है इसके अंदर, पांच सूरतें आखिरी पांच सूरतें इसमें तब्बत यदा नहीं है। तो ये पांच सूरतें जो है इस तरीके से पढ़ना कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से शुरू हो और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पर पूरा हो, बीच में कोई फासला ना हो, साथ में सूरतें पढ़ ली जाए। इसका फायदा ये बतलाया गया कि इसकी वजह से सफर में खुशहाल रहेंगे। चुनांचे हज़रत जुबैर इब्ने मुतअइम रज़ी अल्लाहु अन्हु ने सफ़र के दौरान पढ़ना शुरू किया, उन्होंने फिर अपना एक्सपीरियंस लोगों के साथ शेयर किया कि मैंने ज़रूर इस चीज़ को पाया कि अब पहले ऐसा होता था कि सफ़र में मैं जाता था तो सबसे कंगला सा नज़र आता था, लेकिन अब सफ़र में जाता हूँ तो सबसे ज़्यादा खुशहाल में नज़र आता हूँ, सबसे ज़्यादा तोशा मेरे पास होता है। इसी तरीके से ये तो हज़रत जुबैर बिन मुतअइम रज़ी अल्लाहु अन्हु का एक्सपीरियंस था। इसके बाद बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ को आज़माया, और इसको वैसे ये आजमाने की चीज़ नहीं होती है, तो ये यकीन के साथ अमल करने की चीज़ होती है, लेकिन बहुत सारे लोगों का मुजर्रब अमल भी ये है कि लोगों ने उसको आजमाया। खैर, इस सूरत की एक फजीलत ये है कि एक सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई ख़ास वजीफ़ा इनायत फरमाए जिसको मैं पढ़ता रहूँ। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब रात को सोने लगो तो उस वक़्त ये सूरत ख़ास तौर से पढ़ लिया करो, इसकी वजह से शिर्क और कुफ्र से बरी हो जाओगे, यानी तुम्हारी मौत ईमान पर आएगी। ये इस सूरत के फजाइल में से है। इस सूरत का दर्स तो गुज़स्ता हो गया था, लेकिन एक दो चीज़ें जो ख़ास तौर से सूरत के से ताल्लुक़ रखती थी वो इसके साथ जिक्र कर दी जाए। पहली बात यह है कि इस सूरत में हमें ख़ास तौर से कुफ्र और शिर्क से बरी होने का और कुफ्र और शिर्क से बचने का ताकीदी हुक्म दिया गया है। जिस माहौल में हम रहते हैं, जिस मुल्क में हम रहते हैं, हमारे यहाँ बहुत सारे मुशरिकीन और बहुत सारे कुफ्र और शिर्क में मुब्तला बहुत सारे हमारे वतनी भाई भी रहते हैं, इनके साथ रहने में हमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन रहने के साथ साथ हमें अपने भी, अपने घर वालों और अपने बच्चों के ईमान के ख़ास तौर से फिक्र करने की ज़रूरत होती है। कहीं ऐसा ना हो कि साथ रहते रहते कुफ्र और शिर्क के वो जरासिम हमारी औलाद के अंदर भी पैदा हो जाए। और सिर्फ ये अंदेशे की बात नहीं है, आप ऐसा समझ रहे होंगे कि भाई ये खामा खा के अंदेशे बढ़ाए जाते हैं, खामा खा कर डर बनाया जाता है, ऐसी बात नहीं है। पहले भी इसकी कोशिशें हुई है और आज भी हो रही है। ये मुल्क सेक्युलर मुल्क है, ये कोई एक मजहबी मुल्क नहीं है,
फिर भी सेक्युलर मुल्क होने के बावजूद भी इस मुल्क की जो मुल्की और सरकारी स्कूलें हैं और जो सरकारी ऑफिसेस हैं, इसके अंदर खास तौर से शिरकी आमाल किए और करवाए जाते हैं। बहुत सारे सरकारी स्कूलों में सरस्वती देवी की मूर्तियां रखी गई है, इनके फोटो रखे गए हैं और बच्चों से सरस्वती वंदना करवाया जाता है। इससे पहले भी राजीव गांधी की जब हुकूमत थी, उन्होंने सर्कुलर जारी किया था कि सारी सरकारी स्कूलों में आने वाले बच्चों से सुबह जब ये आए तो सरस्वती की वंदना कराई जाए। उनके अकीदे के हिसाब से वो चाहे सही हो कि सरस्वती देवी एजुकेशन की देवी है और उसकी वंदना के जरिए से एजुकेशन मिलेगा, लेकिन वो अपने घर पर करे, अपने बच्चों को घर पर कराए, सारे बच्चों को, जो लोग इसको नहीं मान रहे उनसे भी कराना। इसलिए उस जमाने के उलमा ने और खास तौर से उस वक्त का मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और उसके उस वक्त के सदर हजरत मौलाना सैयद अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने राजीव गांधी के साथ वहां मिलकर उनसे साफ साफ बातें कही थी कि अगर आपने सर्कुलर वापस नहीं लिया तो फिर हम अपने बच्चों को स्कूलों में जाने से रोक देंगे। इसलिए कि सबसे पहला हमारा एग्रीमेंट अल्लाह जल्ल शानहू के साथ है। अब हमारे बच्चे अगर ये शिरकी अमाल करते हैं तो वो मुसलमान नहीं रहते, और हम इस्लाम को कभी भी इस तरीके से कुर्बान नहीं होने देंगे। हम अपने स्कूल बनाएंगे, अपने स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, इन सरकारी स्कूलों में नहीं भेजेंगे। साफ तौर से फिर पूरे मुल्क में बयानों के जरिए से और पैम्फलेट के जरिए से उस वक़्त कुरान करीम में जो पहले पारे में सैयदना हजरत याकूब आला नबी अलैहिस्सलाम का जो वाकिया और इसमें खास तालीम दी गई है कि सैयदना हजरत याकूब आला नबी अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को एक दिन जमा फरमाया और जिस वक़्त वो बीमार थे आखिरी बीमारी में, उस वक़्त फरमाया मा ताबुदून मिन बादी, कहे मेरे बेटो बताओ मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे, मेरे बाद किस कल्चर और किस मजहब को तुम फॉलो करोगे। तो उनके बेटों ने जवाब दिया नाबुदु इलाहक व इलाह आबाइक इस्माइल व इसहाक इब्राहिम व इसहाक इलाह वाहिदा, के अब्बा जान आप फिक्र ना करें, हम आपके जो माबूद यानी अल्लाह जल्ल शानहू हैं, आपके जो माबूद और हजरत इब्राहिम और हजरत इसहाक इनके जो माबूद हैं, हम उसी अल्लाह की इबादत करेंगे, वनहनु लहु मुस्लिमून, और हम उसी के सामने झुकेंगे। इस बात का बच्चों से एग्रीमेंट लिया दुनिया से जाते वक्त, तो इस मजमून को पूरे मुल्क में आम किया था और उस वक्त मुल्क के बहुत सारे मुसलमानों को इस तरीके से शिरकी अमाल करने से रोका था। तो ऐसी कोशिशें बार बार हो रही है, अब भी हो रही है कि स्कूलों में जबरदस्ती से सरस्वती वंदना करवाई जाती है, योगा करवाए जाते हैं, सूर्य नमस्कार करवाए जाते हैं। योगा और सूर्य नमस्कार सिर्फ एक्सरसाइज नहीं है, सिर्फ ही एक्सरसाइज नहीं है, इसमें फिजिकली फायदा होता होगा, इससे हमें कोई इनकार नहीं है। जैसे हम इस बात का यकीन रखते हैं कि नमाज में भी एक्सरसाइज होती है, नमाज में भी फायदा होता है, फिर हर स्कूलों में हम कहेंगे कि हर बच्चों से सुबह में जब ये स्कूल में आए उस वक्त इशराक की नमाज पढ़वाई जाए, सब सब बच्चों से चार चार रकात है, चाहे वो किसी भी मजहब से फॉलो करता हो। जाहिर सी बात है हम ये जुल्म करने वाले होंगे कि जो लोग इस्लाम को नहीं मान रहे हैं उस पर जबरदस्ती से कैसे इशराक की नमाज जरूरी कर सकते हैं। तो ऐसे ही सूर्य नमस्कार और योगा इस किस्म की चीजें जो खालिसतन शिरकी आमाल है, ये सिर्फ एक्सरसाइज नहीं है, इसके साथ शिर्क मिला हुआ है, सूर्य की पूजा का और इस तरीके से और बहुत सारी चीजों की पूजा का। तो इसका हम जिस दौर में गुजर रहे हैं, इस दौर में इन चीजों का स्कूलों में बहुत रिवाज हो रहा है, स्कूल के अलावा भी ऑफिसों में और बहुत सारी जगह पर, तो हम लोगों को ये सूरत यह पैगाम देती है कि इस किस्म के शिर्क जहाँ कहीं हो रहे हो उससे बचना, अपने घर वालों को और अपनी औलाद को बचाना ये हमारी जिम्मेदारी है। सिर्फ स्कूल भेजकर, बच्चों को स्कूल के हवाले कर मदरसे के हवाले कर हमारी जिम्मेदारी पूरी नहीं हो जाती। बच्चे क्या सीख रहे हैं, इनको क्या सिखाया जा रहा है, ये क्या लेकर आ रहा है, इन चीज़ों को चेक करना। सिलेबस में भी बहुत सारी चीज़ें अब तो शिरकिया और जो गलत तारीख है, हिस्ट्री ही बदल कर रखी जा रही है, तो इन चीज़ों में हम लोगों को मिलकर कोशिश करने की ज़रूरत है। अगर हम कर सकते हैं, चेंज करवा सकते हैं तो चेंज करवाए निज़ाम को, नहीं कर सकते हैं तो हमारे लिए सबसे पहले हमारा दीन, हमारा इस्लाम और हमारा ईमान है, सबसे पहले ये चीज़ है। हम अपने स्कूल बनाएंगे, हम अपने स्कूलों में अपने बच्चों को भेजेंगे। हमारे जो बहुत बड़े आलिम भी हैं और मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के अभी सेक्रेटरी भी हैं,
और हमारे मुर्शिद भी हैं हजरत मौलाना फजलुर रहीम साहब मुजद्दीदी नक्शबंदी, इन्होंने जयपुर में जब देखा, जयपुर में 5 स्कूलों में जो खालिसतन मुस्लिम मोहल्लों में थी, सरकारी स्कूलें थी मुस्लिम मोहल्ले थे, ऐसे 5 स्कूलों में स्कूल के अंदर इस तरीके से सरस्वती देवी की मूर्तियां फिट की गई कि जो जाने वाला है अंदर उसको थोड़ा सा झुक कर ही जाना पड़े, दरवाजा ही ऐसा बनाया गया और वहां देवी की मूर्ति फिट की गई। अब बच्चे जा रहे हैं नॉन मुस्लिम के साथ साथ, मुस्लिम भी जा रहा है, स्टाफ में भी नॉन मुस्लिम के साथ मुस्लिम है, जाहिर सी बात है मुस्लिम मोहल्ला है तो मेजोरिटी मुस्लिम बच्चों की ही होगी। तो 5 स्कूलें ऐसी कायम की गई थी, हजरत ने जाकर इनके जो जिम्मेदारान थे उनसे मिले, जो सरकारी अहदेदारान थे उनसे मिले और कोशिश की कि भाई ये सेक्युलर मुल्क है और सरकारी स्कूलों में इन चीजों की क्या जरूरत है, आप करना चाहे अपने घर पर करें। लेकिन जब इस पर कोई ध्यान न दिया गया तो फिर हजरत ने ऐलान किया और उसके बाद एक बड़े स्कूल बनाया, 7,000 स्टूडेंट की कैपेसिटी वाला स्कूल बनाया वहां पर, और इस तरीके से मुसलमान बच्चों के ईमान और इनके इस्लाम को बचाने की कोशिश की गई। तो ये सूरत हमें पैगाम देती है कि हम लोग शिरकिया और कुफरिया जो हरकतें हो रही है और जो ऐसे अमाल जोर जबरदस्ती से भी करवाने की कोशिश की जा रही है किसी भी हद तक, हम उसको कम करने की कोशिश करें अपने एतबार से बंधारण के दायरे में रहकर, और अगर नहीं कर सकते तो फिर अपना निज़ाम खुद बनाए, हम लोग अपना निज़ाम खुद बनाए। और उसमें बड़े फायदे भी है, दूसरे बहुत सारे फायदे हैं जो किसी वक्त अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह फिर जिक्र किए जाएंगे। इस सूरत का एक पैगाम ये भी है, दूसरा पैगाम इस सूरत का ये है कि इस सूरत के जरिए से ये पैगाम हमें मिल रहा है कि शरीयत के अहकाम बदलते नहीं है। जैसे इन लोगों ने पेशकश की कि भाई अब थोड़ा सा शरीयत के अहकाम में चेंजिंग कर लीजिए, एक साल हमारे महबूदों की इबादत कर लीजिए, एक साल तुम अपने महबूद के हम सब मिलकर इबादत कर लेंगे, या एक आखिरी दर्जे की पेशकश इन्होंने ये भी की थी, कुछ रिवायत में ये भी है कि आप ऐसा करें कि आप अपने अल्लाह की इबादत करते रहिए, कोई हरज नहीं। लेकिन जब आप अपने अल्लाह की इबादत करने के लिए यहाँ काबा में आए तो यहाँ काबे में जो दूसरी मूर्तियां रखी हुई हमारे माबूद रखे हुए उन पर खाली आप हाथ फेर दीजिए, फिर आप अपने रब की इबादत करिए, हमें कोई हरज नहीं है, हम आपसे कोई लड़ेंगे नहीं। इस पर भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिला कि इतनी सुलामी नहीं की जा सकती। फिर एक जगह कुरान में फरमाया लन तरदा अनकल यहूद वल नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, कि ये यहूद और नसारा और किसी और जगह मुशरिकीन के मुतालिक भी है, ये लोग तो तब तक आपसे राजी नहीं होंगे जब तक कि आप खुद उनके मजहब को फॉलो करते ना हो जाए। तो इसके लिए शरीयत के अहकाम के साथ कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जा सकता कि भाई अब माहौल ऐसा बन गया है या कि लोग ऐसा चाह रहे हैं, या अगर हम शरीयत के इस हुक्म में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे, थोड़ा सा चेंज कर लेंगे तो इसकी वजह से सब मिलजुल कर रहेंगे। जो जिस चीज को अल्लाह ने हलाल करार दिया उसको कोई हराम नहीं कर सकता, और जिस चीज को अल्लाह जल्ल शानू ने हराम कर दिया है उसको कोई भी हलाल नहीं कर सकता, चाहे कैसे भी हालात हो जाए। इसलिए कुरान में बहुत सारी जगह पर है कि वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, कि अल्लाह के जो कानून है और अल्लाह के जो तरीके हैं इसमें तब्दीली कभी भी नहीं हो सकती। इस सूरत से हमें पैगाम मिल रहा है कि शरीयत के अहकाम में चाहे मार्केट की सिस्टम कितनी भी चेंज हो जाए, चाहे मुआशरती सिस्टम कैसी भी चेंज हो जाए, लेकिन शरीयत के अहकाम में तब्दीली नहीं आ सकती और इस किस्म की कोई पेशकश कबूल नहीं की जा सकती। इसी के साथ ये इस सूरत का दर्स खत्म हो रहा है। अब आइंदा सूरह नस्र, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह उसका दर्स किया जाएगा। और अब चंद सवालात है उसके जवाब। पहला सवाल ये है कि तिलावत हो रही हो कुरान करीम की, तिलावत के दौरान अजान हो जाए तो क्या करें, तिलावत रोक कर अजान का जवाब दे या तिलावत कंटिन्यूज रखे। सवाल ये है, तिलावत हम कर रहे अजान हो गई तब क्या करें, उसका जवाब ये है, शॉर्ट जवाब इतना सा है कि आप घर में बैठकर तिलावत कर रहे थे और उस वक्त अजान हो रही है तो आप तिलावत को मौकूफ कर दीजिए, अजान का जवाब दीजिए। तो अगर आप मस्जिद में बैठकर तिलावत कर रहे हैं तो बेहतर तो यह है कि आप उसको भी स्टॉप करके अजान का जवाब दें, लेकिन अगर कंटिन्यूज रखना चाहे तो भी कोई हर्ज नहीं है। ये इस फर्क की वजह क्या है, इस फर्क की वजह यह है कि असल में हदीसों में हुक्म दिया गया है कि जिस वक्त अजान हो
तो अजान का जवाब दिया जाए। अब अजान का जवाब कैसा? अजान के जवाब दो तरीके से हो सकते हैं। एक जवाब तो जबान से हो सकता है कि मौज़िन साहब ने कहा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, हम उसके जवाब में कहेंगे अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, एक जबान से जवाब होता है। दूसरा जवाब यह है कि मौज़िन साहब अजान सिर्फ जवाब देने के लिए नहीं कर रहा है। मौज़िन साहब अजान क्यों कर रहा है? भाई चलो मस्जिद की तरफ। दूसरा जवाब जो प्रैक्टिकल अमल से होगा कि अब मैं मस्जिद की तरफ जाना शुरू कर दूं। दो तरीके से जवाब होता है। तो अब जो बंदा घर पर बैठा हुआ है तो वो अजान का जवाब दे नहीं रहा, तिलावत कर रहा है, तो वो तो स्टॉप करेगा और अजान का जवाब देगा जबान से, और फिर जो रुकू बाकी है सूरत बाकी है उसको पूरा करके मस्जिद जाएगा। लेकिन जो बंदा पहले से मस्जिद में मौजूद है वो तो प्रैक्टिकल जो जवाब था कि मस्जिद की तरफ चलो, वो जवाब तो वो दे चुका है और मस्जिद में हाजिर है। तब उसके लिए अगर वो जवाब ना दे, तिलावत कंटिन्यूस रखे, तब भी उसकी इजाजत है। ये इसका जवाब था। दूसरा सवाल ये है कि जिस वक़्त हम नमाज के लिए आ रहे हैं, जमात खड़ी हो चुकी है, इमाम साहब नमाज में मशगूल है, इमाम साहब रुकू में है या क़याम में है या सजदे में है, किसी भी हालत में है, तो हम लोगों को इमाम को किस वक़्त जाकर इमाम साहब के साथ जुड़ जाना चाहिए? तो उसके लिए शरीयत का हुक्म यह है कि इमाम साहब को जिस हालत में आप पाओ उस हालत में इमाम साहब के साथ जुड़ जाओ। इमाम साहब क़याम में है, क़याम में आप शामिल हो जाओ। इमाम साहब रुकू में है, रुकू में शामिल हो जाओ। इमाम साहब सजदे में है, सजदे में शामिल हो जाओ। इमाम साहब कौमे में है, कायदे में है, जलसे में है, किसी भी रुकन में इमाम साहब है, जिस वक़्त भी आप आए उस वक़्त इमाम साहब के साथ जुड़ जाओ, उसी सिचुएशन में और उसी हरकत में जिस वक़्त इमाम साहब है उसी हालत में इमाम साहब के साथ जुड़ जाओ। लेकिन अब वो रकात गिनी जाएगी नहीं गिनी जाएगी, उसके लिए कायदा अलग है कि आपको उस रकात का रुकू मिला है तो वो रकात आपकी गिनी जाएगी, और रुकू नहीं मिला तो वो रकात गिनी नहीं जाएगी, आपको उस रकात को फिर से अदा करना है। हदीस पाक में साफ है, मन अदरक रुकू फकद अदरक रका, कि जिसने रुकू पा लिया उसको रकात मिल गई। क़याम में आए थे तो क़याम में ही शामिल हो जाएंगे, वो रकात मिल गई, जाहिर सी बात है। लेकिन रुकू भी आपने पा लिया तो वो रकात मिल गई, रुकू नहीं पाया, आप इस तरीके से आए कि इमाम साहब रुकू में थे। आमतौर से ये सिचुएशन बहुत सारी मरतबा पेश आती है कि इमाम साहब रुकू में है, हम आ रहे हैं, जल्दी जल्दी से आ रहे हैं। अब हमने रकात बांध कर रुकू में गए और इधर इमाम साहब ने समी अल्लाहु लिमन हमीदा कह दिया, तो आप देखना होगा आपको कि इमाम साहब के साथ रुकू में आपको कम से कम एक मरतबा सुभान अल्लाह या सुभान रब्बिल अजीम, इतना इमाम साहब के साथ रुकू में आपको मिल गया। यानी इमाम साहब भी रुकू में थे, आप रुकू में गए, आपने सुभान अल्लाह का इतना टाइम इमाम के साथ रुकू में मैच हो गया तो आपका वो रुकू गिना जाएगा। इतना भी नहीं मिला कि आप इधर रुकू में जा रहे हैं, इमाम साहब वहां समी अल्लाह कह के खड़ा हो रहा है, तो वो रकात नहीं गिनी जाएगी आपकी, आप जुड़ जाएंगे सही इमाम साहब के साथ, कौमे में इमाम साहब के साथ रहेंगे, दो सजदों में इमाम साहब के साथ रहेंगे, लेकिन वो आपकी रकात आपको फिर से अदा करनी पड़ेगी। तो आमतौर से इसमें गलत फहमी लोगों में पाई जाती होती है। हम अपनी मस्जिद में भी देखते हैं और बहुत सारी मस्जिद में देखते हैं, हमने अपनी मस्जिद में दरस कुरान में भी और दूसरी जो तालीम के दौरान भी ये बात जिक्र की थी कि आप इमाम साहब को जिस वक़्त पाए उस वक़्त मिल जाए। आमतौर से लोग ऐसा समझते हैं कि रुकू मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला तो फिर खड़े रहेंगे, टोपी सही करेंगे, इधर उधर देखेंगे, मस्जिद के पंखे गिनेंगे, और जब इमाम साहब वापस दूसरे क़याम में आएंगे तब जाकर इमाम साहब के साथ जुड़ते हैं। ये ऐसा नहीं है। जिस वक्त इमाम साहब को पाइए उस वक्त इमाम साहब के साथ मिल जाइए, ये आपके एक्स्ट्रा रुकू और जो एक्स्ट्रा जितना होगा उसका तो सवाब मिल ही जाएगा, वो रकात नहीं गिनी जाए, लेकिन इतना एक्स्ट्रा जो दो सजदे एक्स्ट्रा मिल रहा है इसका सवाब जाहिर सी बात है मिलेगा। तो एक सवाल यह था। तीसरा सवाल यह था हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में क्या हुक्म है, इसको ले सकते हैं नहीं ले सकते। इसका जवाब यह है कि हेल्थ इंश्योरेंस की जो आम तौर से सिस्टम है शुरुआत में बनी थी उसमें बहुत सारी चेंजिंग हो रही है, हर कंपनी या है कि हालात को देखकर चेंजिंग करते रहते हैं, थोड़ी थोड़ी अपनी पॉलिसी बदलते रहते हैं। तो जो आम सिस्टम थी हेल्थ इंश्योरेंस की कि आप कुछ पैसे सालाना अदा कीजिए, ईयरली कुछ आप प्रीमियम भरे, और उसके बदले में जब कभी भी आप बीमार होंगे, किसी खतरनाक बीमारी में मुब्तला होंगे, तो आपका जो हॉस्पिटल का बिल है वो इंश्योरेंस कंपनी पे करेगी। ये सिस्टम आम तौर से हेल्थ इंश्योरेंस की होती थी। उसका जवाब यह है कि ये सही नहीं है, इसलिए कि जो इस सिस्टम
किमार, जिसको शरीयत में किमार कहते हैं या जुगार हम कह सकते हैं अपनी जबान में, शरीयत जिसको जुगार और किमार कहती है वो इसके साथ जुड़ी हुई है, इसलिए ये सिस्टम सही नहीं है। मकसद सही होता है। अब देखें कि इंश्योरेंस की जितनी भी किस्में हैं, इंश्योरेंस के जितने प्रकार है, चाहे लाइफ इंश्योरेंस हो, हेल्थ इंश्योरेंस, मेडिकल इंश्योरेंस, या एक इसी तरह से ये जो कार इंश्योरेंस होता है, होम इंश्योरेंस होता है, इन सब चीजों का मकसद बड़ा सही है, बहुत प्यारा सा मकसद है। इस तरीके से मुसीबत के वक्त में, हादसे के वक्त में लोगों की मदद हो जाए, और जिस वक्त आदमी ज्यादा जरूरतमंद है उस वक्त उसकी बड़ी मदद हो सकती है, मकसद बहुत प्यारा सा है, लेकिन उसका जो तरीका है वो सही नहीं है। शरीयत में किसी भी चीज के सही होने के लिए दो चीजें जरूरी है, कि जो काम है उसका मकसद भी सही हो, उसका तरीका भी सही हो। तरीका भी ऐसा हो कि जिसमें शरीयत का कोई रूल और शरीयत के किसी प्रिंसिपल से अपोज ना हो रहा हो। अब ये इंश्योरेंस का तरीका है बड़ा अच्छा, लेकिन कुछ सिस्टम है उसकी ऐसी है जो सूद के साथ जुड़ी हुई है, और कुछ सूद और जुगाड़ दोनों के साथ लुकी हुई है, और कुछ सिर्फ जुगाड़ के साथ जुड़ी हुई है। तो थोड़ी सी तरतीब में चेंज हो जाए इस्लामी मुल्कों में, और बहुत सारे मुल्कों में इस्लामिक इंश्योरेंस जिसको तकाफुल कहते हैं ऐसी तरतीबें बनी हुई है। हमारे यहाँ भी कुछ कम्युनिटीज अपने अपने एतबार से ऐसी छोटी छोटी तरतीबें बनाए हुए हैं, जायज तरतीबें हैं। इंश्योरेंस का जो मकसद है कि भाई जरूरत के वक्त आदमी को वो मदद मिल जाए, वो मदद भी सही हो जाती है और जायज तरतीब भी हो जाती है। खैर, तो ये जो सवाल था कि हेल्थ इंश्योरेंस, तो उसकी जो मार्केट में चलने वाली आम तौर से जो सिस्टम है होती है वो नाजायज है। हाँ, अगर कोई और सिस्टम है तो सिस्टम देखकर जवाब दिया जा सकता है कि ये सिस्टम सही है कि गलत है। उमूमी जवाब यह है कि आमतौर से जो मार्केट में सिस्टम चलती है वो सूद या जुगाड़ के साथ जुड़ी हुई होती है, इसलिए सही नहीं होती। अल्लाह जल्ल शानहु हमें सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। जी।